Assalamu alaikum and a very good morning. امید ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے تمام دیکھنے والوں کو چاہنے والوں کو بہت بہت صبح بخیر آج ہمارے شو پہ ہم کیا بنائیں گے آج ہمارے شو پہ ہم بہت ڈفرینٹ چیزیں بنائیں گے انشاءاللہ پہلے نہیں سکھائی آپ کو ایک تو ہم بنا رہے ہیں چیزی چکن رنگ ٹھیک ہے یہ اٹس اے ڈنر کے لیے آپ کے لیے بہت اچھی ہے جب آپ کو ایسا اپنا خاص ڈنر کرو اس کے لیے بہت مزے کی ہے چیز رنگ بنتی ہے سیٹ ہوگی جیلیٹن کے ساتھ چکن کا مکسچر الگ بنے گا وائٹ ساس اور وہ سب الگ بنے گی آپ دیکھیے گا آپ کے سامنے ہر چیز کروں گی کچھ نہیں کیا ہے اور ہے کاڑی کباب کاڑی کباب کباب ہیں میڈ ود انڈر کٹ بٹ آئی ڈنٹ ہیو انڈر کٹ میرے پاس نہیں تھا اتفاق سے کل میں نے جب شام میں انڈر کٹ ہمیشہ شام میں ملتا ہے اگر آپ کو صحیح انڈر کٹ بالکل فسٹ کلاس والا انڈر کٹ چاہیے جینیون انڈر کٹ چاہیے تو آپ کو ہمیشہ شام میں ملتا ہے جس وقت تازہ گوشت کٹ کے آتا ہے تو اتفاق سے میں نے کل 6:30 بجے اس کو کال کیا اپنے گوشت والے کو کہ بھائی میرے لیے ایک انڈر کٹ رکھ لو میرا 8:30 بجے آ کے لے جاؤں گی اس سے انڈر کٹ سب بک گئے سب چلے گئے میں نے کہا اوف اب میں کیا کروں پھر آئی ڈنٹ ٹیک اینی ٹینشن میں نے کہا خیر ہے جو آرڈنری بیف تھا وہ میں نے لے لیا ٹھیک ہے اور اس پہ میں نے پپیتا لگا دیا انڈر کٹ ایسا تھا کہ انڈر کٹ فوراً میں میرینیٹ کرتی اور آٹے میں اس کو کوٹ کرنا ہے ناٹ میدا گیہوں کا آٹا روٹی جسے بناتے ہیں اس کاڑیوں کو کاڑی از اسکوئرس اسمال اسکوئرس اس میں ہم کوٹ کریں گے اور پھر اس کو ڈیپ فرائی کریں گے اور ڈیپ فرائی کرنے کے بعد ٹومیٹو پیوری کے اندر یہ مکس یہ کاڑیاں کوک ہوتی ہیں بہت مزے کی ریسیپی ہے میری کزن کی ریسیپی ہے یہ بنگلور کی ویری نائس تو یہ ہے اور تیسری آج کی ریسیپی از کافی سوفلے آئی لو کافی بٹ دے آر سم پیپل ہو ڈونٹ لائک کافی تو آپ اس ریسیپی کو چینج کر لو میک اٹ چاکلیٹ سوفلے ٹھیک ہے میں آپ کو بتا دوں گی انسٹیڈ آف کافی پاؤڈر جو انسٹنٹ کافی کو میں نے ڈیزولو کر کے رکھا ہے تو آپ اس میں آدھا کپ یا چاکلیٹ سوس ڈال دو یا آپ اس میں کوکو پاؤڈر کو ڈیزولو کرو میں نے 3 ٹی اسپون کافی کو پانی میں 2 ٹیبل اسپون میں ڈیزولو کر کے رکھا ہے آپ 3 ٹیبل اسپون کوکو پاؤڈر کو آدھا کپ دودھ میں ڈیزولو کر کے رکھ لو اور وہ ڈال دو تو چاکلیٹ سوفلے بن جائے گا وہ آپ کی خوشی ہے آج کا سوال What is the combination of making mocha? Very simple. ٹھیک ہے موکا فلیور دینے کے لیے کس چیز کو ہم مکس کرتے ہیں کہ وہ موکا فلیور بن جاتا ہے وہ کامبینیشن کیا ہے یہ آج کا سوال ہے اور طریقہ کار وہی ہے آپ اپنے سیل فونز اٹھائیے جا کے اس پہ ٹائپ کیجیے مسالہ MMS اپنا نام اپنا پتہ اپنا شہر کا نام لکھ کے 8881 پہ بھیج دیجیے گا ود یور NIC کارڈ نمبر ٹھیک ہے کال کر کے بھی جواب دے سکتے ہیں مسالہ مارننگس کا پیج جیسے ہی میں تھوڑی سی فارغ ہوں گی میں آپ کو بتا دوں گی اپنے سیل پہ کہ اب آپ نے ایوننگ ود شیرین کا پیج لائک نہیں کری ہے اب آپ مسالہ مارننگس کا پیج لائک کیجیے ایوننگ ود شیرین کا پیج ویسے ہی رہے گا جیسا ہے کوئی ریسیپی اس پہ سے نہیں ہٹائی جائے گی آپ کو جو ریسیپیز چاہیے ایوننگ ود شیرین کی آپ کو ایوننگ ود شیرین کے پیج پہ سے مل جائے گی لیکن مسالہ مارننگس کا پیج ہے جو پرانا سلسلہ وار چلتا آ رہا ہے جس پہ ہم 5.5 لاکھ اور ابو لائکس ہو چکے ہیں وہی والا پیج ابھی بھی چلے گا تو آپ اسی پیج کو لائک کر لیجیے گا اینڈ تھینک یو ملسا میری جو لائن پروڈیوسر ہے اس نے آلریڈی نیکسٹ ویک کا مینیو ڈال دیا ہے پیج پہ بہت زبردست مینیو ہے منڈے کو ہم سکھا رہے ہیں چیز برگر ایگ رولس توا گوشت اور ربری فالودہ منگل کو ارشد کرائیں گے ملٹی چاکلیٹ چپ کیک ایڈیبل لیس کیک موزریلا اسٹفڈ پیزا ویڈنسڈے کو کراؤں گی میں انشاءاللہ آپ کو سوری کا شو ہوتا ہے ریسٹورانٹ اسٹائل کی ڈشز ہے فرائڈ ہول ریڈ اسنیپر پران سیلڈ سینڈوچز اسپائسی کباب رولس یہ کباب میں خود بناؤں گی شونا کباب کے نام سے آپ نے کھائے ہوں گے دو دریا پہ اور پھر اس کے ہم مون سلوا کے پراٹھوں میں رولس بنائیں گے تھرسڈے کے دن ہے بنانا اسپلٹ ڈیزرٹ ہنزائی ہانڈی
potato in spiced yogurt. Friday ke din hai char dal ka dalcha, green prawn kadhai, pineapple zafrani halwa. ठीक है, तो ये मेन्यू मैंने आपको बता भी दिया चूँकि मुझे भी मिल गया है और पेज पे भी मसाला मॉर्निंग्स के पेज पे भी डाल दिया गया है. तो चलते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ. मुझे याद है आज जुमेरात है दुआ का, लेकिन आज से चूँकि अब हमारा मॉर्निंग का शो गया है, मेरे पास ये इतना अच्छा मौका है कि हम जुमे के दिन दुआ कर सकते हैं. इंशाल्लाह हम अब हर हफ्ते अपनी दुआ का दिन फ्राइडे ही रखेंगे, तो कल इंशाल्लाह हम दुआ करेंगे. ठीक है, चले आ जाइए अपनी पहली रेसिपी पे, कॉफ़ी सूफले. ओके, कोई भी जेली मोल्ड लेके आप इसको अच्छी तरह से ज़रा सा ग्रीस कर लो. ठीक है, ये हो गया. 3 अंडे मुझे चाहिए जो कि मैंने सेपरेट करके रख दिए हैं, वाइट सिदर और योक सिदर, ये भी हो गया. अब मुझे करना क्या है कि एक सॉस पैन में कॉर्नफ्लावर, अंडे की जर्दी, चीनी, दूध डाल के और उसको कुक करना है. ना अच्छा सेट हो गया है आइसक्रीम वाला केक कल का, परफेक्ट. क्या फ़ायदा मैं निकालती, आपको समझ नहीं आता, डेकोरेट सही नहीं होता. अच्छा, दूध हम लेंगे 1.5 कप. 1 कप डाल दिया. आधा कप, 1.5 कप दूध, 3 अंडे की जर्दी, 1 कप. ये चली गई. अब हम इसमें शामिल करेंगे चीनी. चीनी हम डालेंगे इसमें 1/2 कप. नहीं नजर आ रहा, हाफ कप शुगर, उसके बाद कॉर्नफ्लावर 1 टेबलस्पून हीप्ड. डन, मिक्स इट वेल. विस्क ले लें तो ज़्यादा बेहतर है, गुठलियाँ नहीं पड़ेगी. कॉर्नफ्लावर भी है, अंडे की जर्दी भी है, लेकिन ख्याल रखें कि वाइट्स में कुछ ना जाए. जेलेटिन मैंने यहाँ भिगो के रख दी है सोक करके. जेलेटिन 1.5 टीस्पून हीप ली थी, लेकिन मैंने 1.5 नहीं लिए, मैंने 2 लिए. बिकॉज मुझे जल्दी करना है ना, तो मैंने 2 टीस्पून या 1 टेबलस्पून ली थी जेलेटिन और उसको मैंने 1/4 कप पानी में सोक कर दिया. ये मेरे पास है 1.5 कप दूध, 1 टेबलस्पून हीप्ड कॉर्नफ्लावर, 3 अंडे की जर्दी और 1/2 कप चीनी. अच्छी तरह से इसको मिक्स कर रही हूँ. ये हो गया है मेल्ट और इस चूल्हे पे रख के कंटिन्यूसली हम इसको चलाएंगे जब तक कि ये कस्टर्ड हल्का हल्का थिक हो जाए. जी ठीक है, जब ये थिक हो जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे कॉफ़ी, जो इधर 3 टीस्पून मैंने भिगो के रखी है गर्म पानी में, और जेलेटिन. तो जब तक ये कस्टर्ड पक रहा है, गाढ़ा होता है, हम ले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक. आपने कहीं नहीं जाना है, देखते रहिए मसाला मॉर्निंग्स ओनली ऑन मसाला टीवी.
जी जनाब, वेलकम बैक। ये देख लीजिए मेरा कॉफ़ी सूफले का बेहतरीन सा कस्टर्ड, ठीक है। 1.5 कप दूध, 1/2 कप चीनी, 1 टेबलस्पून बिल्कुल भर के कॉर्नफ्लावर, और क्या था, दूध, कॉर्नफ्लावर, चीनी, अंडे की जर्दी थी। सबको साथ डाल के छोड़ना नहीं है, आपको विस्क की मदद से कुक करना है जब तक कि ये गाढ़ा हो जाए। अब इसमें मैं जा रही हूँ शामिल करने 3 टीस्पून डिसॉल्व कॉफ़ी। इस वक्त आप 1/2 कप चॉकलेट सॉस डाल दो इफ़ यू वांट चॉकलेट सूफले, या 3 टेबलस्पून कोको पाउडर को 1/2 कप दूध में डिसॉल्व करके वो डाल दो, या चॉकलेट मेल्ट करके आप वो डाल दो, आपकी खुशी है। चॉकलेट सूफले बस, और कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ आपकी फ्लेवरिंग का है। बहुत से लोगों को कॉफ़ी नहीं पसंद, चॉकलेट पसंद है, आप चॉकलेट कर लो। अच्छा, अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ 1 dissolved gelatin। आप 1.5 से ज्यादा नहीं डालना जेलेटिन, आप 1.5 ही लिखो, बिकॉज आपके पास टाइम होगा इसको सेट करने का। तो फिर क्या होगा, अगर आपने 2 टीस्पून जेलेटिन डाली ना, तो आपका सूफले अच्छा सॉफ्ट और मज़े का नहीं होगा, वो रबरी बन जाएगा जेलेटिन ज़्यादा डालने से। मेरी मजबूरी है, मुझे आज ही ओवरटर्न करना है, इसलिए मैंने डाल दिया है। अस्सलामुअलैकुम सबा। अस्सलामुअलैकुम आपा, कैसी हैं आप? अल्लाह का बहुत शुक्र आपा, आपका शो मॉर्निंग में देखे बहुत अच्छा लग रहा है, और ये फ्री टाइम होता है हम जैसे घर में रहने वाली औरतों के लिए, बहुत इजीली हम आपका प्रोग्राम देख रहे होते हैं, सीख रहे होते हैं। अकेले होते हैं ना घर में, कोई होता भी नहीं है। कभी देखते थे लेकिन कभी कभी मौका मिलता, क्योंकि बच्चे भी घर होते हैं, हस्बैंड भी घर होते हैं, सारे बड़े भी घर में होते हैं, तो काफी काम इधर उधर हो जाता है, लेकिन मॉर्निंग में हम फ्री होते हैं। चलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है। चलो थैंक यू बेटा, जीते रहिए। आज के सवाल का जवाब देना पसंद करेंगी? आपका मैंने पूछना था, आपने मॉक का क्या क्वेश्चन क्या किया है? मैंने कहा है, इसका पूछा है? नहीं, मैंने पूछा है मोका एक फ्लेवर होता है, ठीक है, जैसा चॉकलेट है, कॉफी है, तो वैसा तीसरा फ्लेवर मोका होता है। तो मोका फ्लेवर बनाने के लिए किन 2 चीजों को मिक्स किया जाता है? आपका कॉम्बिनेशन अगर इसका देखा जाए, वो तो कॉफी और चॉकलेट का जो है ना, ये कॉम्बिनेशन है, जबकि मोका जो हाई क्वालिटी कॉफी बीन्स होते हैं, ठीक है, जिनसे वो तैयार किया जाता है। ठीक है, ठीक है, नोट कर लिया, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा शो है, अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। थैंक यू, जजाकल्ला, खुश रहिए। अच्छा, मैं थोड़ा सा ठंडा कर रही हूँ, जब तक ये ठंडा हो रहा है मुझे डर लग रहा है कि इसके अंदर पानी ना चली जाए, नहीं जाएगा इंशाल्लाह। यहाँ पे मेरे पास 3 अंडे की सफ़ेदी है, जर्दी तो हमने उसमें डाल दी थी ना, देखिए मैं क्यों इतनी गौर से नोट कर रही हूँ, बिकॉज अंडे की सफ़ेदी जब आप बीट करें तो आपका जो बीटर है चिकना ज़रा भी नहीं होना चाहिए और गीला नहीं होना चाहिए। जिस बर्तन में आपने सफ़ेदी निकाली है वो बर्तन भी आपका चिकना ना हो, गीला ना हो। तीसरी बहुत इम्पोर्टेंट बात, सफ़ेदी के अंदर जर्दी का 1 ड्रॉप भी ना जाए, ठीक है। अगर ड्रॉप चला गया सफ़ेद जर्दी का, तो ये कभी भी जैसी मुझे चाहिए स्टिफ नहीं होगी, प्याला गीला होगा स्टिफ नहीं होगी, बीटर साफ़ नहीं होगा, चिकना होगा स्टिफ नहीं होगी। सही, ये पॉइंट्स आप जो मुझे याद आते हैं, मैं ड्यूरिंग द शो कभी कभार कुछ ऐसी टिप्स आपको बता देती हूँ, लिख लिया करो, ठीक है। चल
बहुत जी बेटा बहुत स्टिफ नहीं करना है कि ये एग वाइट्स आपकी ड्राई होने लगे. देखें इतना है कि प्याला टर्न किया है गिर नहीं रही है लेकिन देखें ड्राई भी नहीं हुई है, अच्छी है, शाइनी है, ग्लॉसी है. अब मैं इसमें क्रीम फिटी हुई क्रीम फोल्ड करूँगी. अस्सलाम वालेकुम. हेलो, अस्सलाम वालेकुम पापा जानी. जी वालेकुम अस्सलाम. क्या हाल चाल है? अल्लाह का बहुत शुक्र एहसान अल्हम्दुलिल्लाह. पापा जानी आज हमारी लाइट नहीं आ रही इसलिए आपका प्रोग्राम मिस हो गया मेरे से. चले कोई बात नहीं, रात में 9 बजे देखिएगा. रात में 9 बजे ठीक है? ठीक है. हाँ जी. आज का सवाल का जवाब दीजिए. जी अच्छा, आपको पता ही नहीं क्या सवाल है. मोका किस तरह बनाया जाता है? मोका फ्लेवर क्या चीज दो मिक्स करके मोका बनाया जाता है? पापा जानी मुझे नहीं पता. अच्छा चले कोई बात नहीं, कोई बात नहीं. बहुत शुक्र. आप अपनी तबीयत का ख्याल रखिएगा. पापा जानी मैंने फरमाइश की थी आपसे. जी ड्रमस्टिक की फरमाइश की थी, जरूर आप बनाएंगे. हाँ हाँ करेंगे करेंगे इंशाल्लाह. थैंक यू. ओके जिल्ला क्रीम विप कीवी. उफ, आई लव कॉफी सूफले. क्या खुशबू आ रही है. एक्चुअली आई लव कॉफी. उसके बाद में एग वाइट्स. इसमें कोई एसेंस नहीं जाएगा. डालना है आप डाल दो कॉफ़ी एसेंस, लेकिन ज़रूरत ही नहीं है. कॉफ़ी इतनी अच्छी क्वालिटी की है, इतनी अच्छी स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी है. 3 टीस्पून्स डालिए, कोई फ्लेवर डालने की ज़रूरत नहीं है. ये मैंने बचाई है क्रीम ऊपर डेकोरेशन के लिए. ये एग वाइट्स. बस हमारा सूफले रेडी है. इसको हम डालेंगे इसमें. या तो आप इसको मोल्ड को चिल्ड वाटर, ठंडा बर्फ आइस वाटर से वो कर लो, एक दफा रिंस कर लो, या फिर उसको अच्छी तरह से ऑयल से, ताकि हमें तंग ना करे ना ये निकलते वक्त. अल्लाह करे हो जाए एक घंटे में इंशाल्लाह. अल्लाह से अच्छी उम्मीद है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ये सारे मीठे आप देख रहे हो, मैं आपको पिछले 3-4 महीने से आसान आसान सिखा रही हूँ, बिकॉज मुझे हमारे घर में मीठा रोज़ चाहिए होता है. बेशक थोड़ा सा चाहिए होता है लेकिन चाहिए होता है. तो ऐसे आसान मीठे रमज़ान में अच्छे लगते हैं. तरावी के बाद आप मीठा खाएं. ठीक है, ये मैं जा रही हूँ इसको डालने फ्रीज़र में. ठीक है, आपके पास घर में टाइम होगा 3-4 घंटे सेट करने के लिए. आप इसको फॉइल से या क्लिंग से कवर करेंगे और आप इसको डाल देंगे फ्रिज में. मिलते हैं आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद. जी जनाब वेलकम बैक. परेशान नहीं होइए, मैं आपको सब बता रही हूँ मैंने क्या किया है.
वाइट सॉस सबको आती है, ठीक है, मेरे तरीके की। हर चीज़ डाल दी और उसको विस्क हाथ में ले लिया और घोल लिया। मैं कोई बटर शटर पहले मेल्ट नहीं करती, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता तो क्या करना है। इसमें मुझे लग रहा है चले। आ जाइए चिकन चीज रिंग। ओके, अब गौर से समझा रही हूँ आपको मैंने क्या किया है। सब में पहले मैंने एक सॉस पैन में एक कप दूध डाला, एक कप स्टॉक डाला, मेरे पास स्टॉक नहीं था। मैंने इटालिया का स्टॉक क्यूब आधा डाला, एक कप पानी डाला और एक कप दूध डाला, ठीक है। उसमें मैंने 2 ounce मैदा डाला, 2 ounce मैदा ऐसे 4 tablespoons मैंने मैदा डाला। मैदा डालने के बाद मैंने इसमें शामिल किया मक्खन 2 ounce यानी कि 2 tablespoons, ठीक है, और मैंने इसको कुक कर लिया। मैंने इसमें कोई भी सीजनिंग्स अभी तक नहीं डाली है, मुझे आपके सामने डालनी है। ज़रा सा मस्टर्ड पाउडर डाल रही हूँ, ज़रा सा नमक जाएगा और ज़रा सा काली मिर्चें जाएगी या वाइट पेपर जाएगा, आपकी मर्जी है। ये मेरी वाइट सॉस रेडी है। एक कप दूध, एक कप चिकन स्टॉक, स्टॉक के क्यूब के साथ इटालिया के, 1/4 teaspoon सॉल्ट, 1/4 teaspoon ब्लैक पेपर, 1/4 teaspoon मस्टर्ड पाउडर, 2 ounce बटर, सब कुछ डाल के एक साथ मैंने इसको कुक करना है। और ये कुक हो चुका है, ये देख लीजिए ये वाइट सॉस बन गई है, ठीक है। जेलेटिन 1 खाने का चम्मच, 1/4 cup पानी में यहाँ पे मैंने सोक करके रख दिया है, इसको मैं डिसॉल्व कर रही हूँ। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम, कैसी शीन आपा? अल्लाह का बहुत शुक्र ने घर, जजाकल्ला। आपको वेलकम मॉर्निंग शो में वापस से। थैंक यू बेटा, जीते रहिए, खुश रहिए। बहुत अच्छा शो होता है आपका, चाहे मॉर्निंग में हो चाहे इवनिंग में, मैं बहुत शौक से देखती हूँ, बहुत मजा आता है और बहुत कुछ सीखने मिलता है हमें। थैंक यू बेटा, थैंक यू सो मच। अच्छा से भी बहुत कुछ सीखने मिलता है, बहुत ज्यादा, बहुत मजा। अल्हम्दुलिल्लाह। आज के सवाल का जवाब दोगे बेटा? आपका सवाल क्या है, भूल गई। आज का सवाल ये है कि मोका बनाने के लिए, मोका फ्लेवर बनाने के लिए किन दो चीज का कॉम्बिनेशन चाहिए आपको? चले मैं मैसेज कर लेती हूँ। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके, नो इश्यू। आपने स्टफ कैप्सिकम बनाए पहले? मसाला मॉर्निंग पे सिखाए, जमाना हो गया 7-8 साल, मैं कराती हूँ। आलू या चिकन के अलावा और कुछ डाल सकते हैं उसमें? हाँ हाँ, चावल भरे, चावल भर सकते, चावल और कीमा मिक्स, मैं सिखाती हूँ आपको, ठीक है, सिखाएगी और वैरायटीज बताएगा हम लोग क्या क्या अंदर भर सकते। अच्छा ठीक, जरूर, ठीक है, ओके ओके। जेलेटिन हो गई, ये वाइट सॉस हो गई। अब यहाँ पे ये मैं बना रही हूँ चीज़ रिंग का मिक्सचर। यहाँ पे मैंने 3.5 cup दूध लिया है, 3.5 cup दूध लिया है। उसमें मैंने आपके सामने अंडे की जर्दी डाल दी है, सफ़ेदी अलग रख दी है, ठीक है। 3 जर्दी मैंने इसमें डाल दी है और मैं इसमें डालूँगी कॉर्नफ्लावर 1 tablespoon बिल्कुल भर के, हीफ्ट लीजिएगा 1 tablespoon हीफ्ट कॉर्नफ्लावर, मस्टर्ड पाउडर 1 teaspoon, ठीक है, नमक 1/2 teaspoon, चिली पाउडर 1/2 teaspoon, हाफ टी स्पून सॉल्ट, और इसको मैं कुक
कुक करने जा रही हूँ जब तक कि ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाए। जब ये गाढ़ा हो जाएगा तो हम इसमें जेलेटिन मिक्स कर देंगे। अस्सलामुअलैकुम। हेलो। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका क्या हाल है? खैरियत से? जी अली खान बोल रहा हूँ कराची से। जी फरमाइए भाई, क्या कहेंगे? बस आपका प्रोग्राम देखने शुरू से, जब से ये मसाला चैनल आया, तारीफ करनी थी और आपको देख के बड़ा दिल खुश होता है। बनाते तो नहीं हम, लेकिन इस टीवी पे आपको देखते बहुत खुश होते हैं। तो आपको सेहत दे, ईमान दे। आमीन आमीन। नहीं तो आप बताएं, आप लोग घर में बनाते क्यों नहीं है? जी बच्चे बनाते हैं आपा, मैं तो नहीं बनाता। हाँ। लेकिन आपको शौक से देखता हूँ, जब से ये चैनल आपका खुला है और उस टाइम से मैं ये सारे जितने भी शेफ आते हैं सारों को देखते हैं और घर पे ट्राई करते हैं, बच्चे लोग बनाते रहते हैं। लेकिन फर्स्ट टाइम आपसे बात हो रही है। बहुत शुक्रिया, बड़ी खुशी हो रही है। बच्चे बात करना चाहेंगे आपसे। आपा जी, सायरा सायरा इधर बात करो, आपा से बात करो, सलाम करो। हेलो, वालेकुम अस्सलाम बेटा, कैसे हो आप? मेरी बेटी भी सायरा है। जी मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्लाह का बहुत शुक्र, बहुत शुक्रिया। आपका शो बहुत अच्छा लगता है हमें, उसमें बहुत सारी चीजें भी दिखाते हैं। वेरी गुड। आप ट्राई करते हो? जी कभी कभी करते हैं। अच्छा, शाबाश बेटा, आप मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। बहुत शुक्रिया बेटा, जजाकल्ला, खुश रहिए, बड़ी बड़ी मेहरबानी कॉल करने के लिए। अच्छा आज का कोई सवाल है? जी बेटा है, आज का सवाल ये है, मोका फ्लेवर बनाने के लिए दो चीजों को हम मिक्स करते हैं तो मोका बनता है, वो दो चीजें क्या हैं? मूंग का। मोका फ्लेवर बनाने के लिए हम कौन सी दो चीजों को मिक्स करते हैं? मूंग का फ्लेवर बनाने के लिए हम कौन सी दो चीजों को मिक्स? चलें आप मैसेज कर दीजिएगा, मैं शो के आखिर में आपको बताऊंगी तो देखिएगा, ठीक है? बहुत शुक्रिया बेटा, जीते रहिए। साढ़े तीन कप दूध, एक से डेढ़ टेबलस्पून भर के कॉर्नफ्लावर, तीन अंडे की जर्दी, आधा चाय का चम्मच नमक, एक चाय का चम्मच मस्टर्ड पाउडर, आधा चाय का चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर, ये सारी चीज़ें डाल दी। अपने हाथ में आपने ये विस्क ले लिया, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। इसमें अंडे की जर्दी है, अगर आपने ज़रा सा भी इसको छोड़ दिया तो ये फट जाएगा, कर्डल हो जाएगा, तो छोड़ना नहीं है आपको। ये जैसे ही गाढ़ा होगा हम इसमें चीज़ डालेंगे और जेलेटिन डालेंगे, बस ये हो रहा है गाढ़ा। बहुत गाढ़ा नहीं होगा इसलिए जेलेटिन से मुझे इसको जमाना है, बस एक मिनट दो बेटा। ये देखें चूल्हा बंद, जेलेटिन चीज ठीक है, मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद, आके दोबारा समझा देती हूँ। जी जनाब, वेलकम बैक। ये हमारा कल वाला केक, इसको आप डेकोरेट करके फ्रीज़र में डाल दीजिए, डिनर पार्टीज़ के लिए जब भी बनाएं तो
तो सर्व करने से 15 मिनट पहले टेबल पे लेके जाइएगा ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्टेंड हो जाए और आराम से आप इसको काट सकें। होल स्ट्रॉबेरीज रख रही हूँ मैं पत्तों के साथ, इट लुक्स नाइस। अस्सलामु अलैकुम, हेलो हेलो जी, यस वालेकुम अस्सलाम, मैं आपसे बात कर रही हूँ गुलशन इकबाल से। जी बेटा बोलिए। जी मैं आपके जवाब देना चाहती हूँ जी, कॉफी और चॉकलेट फ्लेवर से बताता है मौका। ठीक है नोटेड, ठीक है बहुत शुक्रिया। जी शुक्रिया बहुत बहुत। अच्छा जी थर्ड रेसिपी कारी कबाब। अच्छा ये जो हमारी है वाइट सॉस, ये देखिए कैसी अच्छी हो गई है। इसमें मुझे चिकन बॉइल्ड एंड श्रेडेड मिलानी है। चिकन को मैंने किस तरह बॉईल किया था, एक से डेढ़ मुर्गी का सीना लिया था, उसमें मैंने दो हरी मिर्ची मोटी मोटी हमाम दस्ते में कुचल के डाल दी थी, दो टेबलस्पून प्याज डाल दी थी, आधा चाय का चम्मच नमक डाला था और अदरक लहसुन का पेस्ट डाला था। ठीक है इसमें लिखा हुआ भी है, बॉइल चिकन विथ टू ग्रीन चिलीज, जिंजर अनियन एंड सॉल्ट टिल टेंडर, और स्टॉक बाकी रह जाए तो वही स्टॉक आप इसमें डालेंगे। मैं भूल गई थी स्टॉक बचाना, तो कोई बात नहीं मैंने स्टॉक क्यूब डाल के मैंने स्टॉक बना दिया। अच्छा ये देखें ये हमारी फिलिंग है, इसमें हम थोड़ी सी ज़रा ठंडी हो जाएगी तो थोड़ी सी आधा कप मेयोनीज भी मिक्स करूँगी। जब हमारा मोल्ड रेडी हो जाएगा तो उस मोल्ड को हम ओवरटर्न करेंगे और जो उसके बीच में हॉलो होगा उस बीच में हम ये भर देंगे और फिर एजेस को हम सैलड लीव से डेकोरेट करेंगे, एग वेजेस से और टोमेटो स्लाइसेस से। बहुत प्यारा लगता है, दावत में आपका टेबल बहुत खूबसूरत लगेगा, इंशाल्लाह ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ठीक है चलें जी अब आ जाइए कारी कबाब। अच्छा चूँकि मेरे पास अंडरकट नहीं था, ठीक है मेरे पास नहीं था मैंने आपको बता दिया, तो मैंने बीफ लिया है और बीफ लेके मैंने सुबह जब घर से निकल रही थी मैं 9 बजे 9:15 बजे तो मैंने इस बीफ के पीसेस पे मैंने 2 टेबलस्पून कच्चा पपीता लगा दिया था, वरना ये फ्राइंग में कैसा गलता। अब इंशाल्लाह इसको 2 से 2.5-3 घंटे हो रहे हैं, आराम से गल जाएगा। ठीक है कारी कबाब आप भी कर सकते हैं अगर आपके पास अंडरकट ना हो। कारी कबाब के लिए हमें चाहिए अंडरकट क्यूब्स आधा किलो, उसके बाद हमें चाहिए हरी मिर्चें 4 अदद, हरा धनिया ठीक है आधी गड्डी, खशखाश 1 टीस्पून। ये सारी चीज़ें आपको चाहिए, आपने हरा धनिया खशखाश हरी मिर्चें और नमक पीस लिया और आपने इसमें मिला दिया। मैंने नहीं मिलाया था कि मुझे आपके सामने करना था। अब इसमें जाएगा गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून, ऑल स्पाइस पाउडर, और मैंने बिल्कुल नमक डाला है बॉईल करते वक्त, लेकिन थोड़ा सा मसाले के लिए मैं ज़रा सा डाल दूँगी बस। अब इस गोश्त के पीसेस को अंडरकट को या बोटियों को हम इस साइज़ के स्क्वायर्स पे लगाएंगे,
आप लगा दें पाँच पाँच छः छः बूटियाँ। और यहाँ पे मेरे पास गेहूँ का आटा रखा हुआ है, इसमें इनको मैं कोट करूँगी और फ्राई करूँगी हल्की आँच पे। यहाँ पे मेरे पास टमाटर लिए थे बॉईल करके, बॉईल किए हुए टमाटर हैं और इसको फिर बॉईल करने के बाद थोड़ा सा पकाने के बाद मैंने ब्लेंड कर दिया है। सल्लल्लाहु अलैहि का रसूल करे ये गल जाए। पपीता लगाया हुआ है बहुत देर हो गई है। I always like using undercut. चार चार पांच पांच बोटियां लगा दें। ठीक है, ये जब तक मैं इस पे स्क्वायर्स पे लगा रही हूँ, देखते हैं कितने बनेंगे। आई होप आठ बन जाएं। और हम जाते हैं एक छोटा सा ब्रेक लेके आते हैं, मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। ओके, आई एम डन। ये कारी कबाब को मैंने आटे में रोल कर लिए। बहुत अच्छी तरह से अंडे को बीट करेंगे, थोड़े से पानी के साथ। दो अंडे में दो टेबलस्पून पानी। इटालिया का पामेस ऑलिव ऑयल। Shallow fry, not deep fry. बेहतरीन तेल है इटालिया, तीन किस्म के ऑलिव ऑयल हैं इसके पास, पामेस है, एक्स्ट्रा लाइट है, एक्स्ट्रा वर्जन है। मैं ज़्यादातर काम इसमें करती हूँ, पामेस में, डीप फ्राइंग, शैलो फ्राइंग, बेकिंग, कुकिंग, ग्रिलिंग। एक्स्ट्रा लाइट और एक्स्ट्रा वर्जन में भी आप हल्का हल्का काम कर सकते हो। अस्सलाम वालेकुम आयान, आपकी बड़ी कॉल लग रही है भाई, क्या बात है, क्या पढ़ के कॉल लगाते हो? आपका जाने अगर दिल से कॉल लगाएं तो लग जाती है। सही कह रहे हैं मेरा बेटा, बिल्कुल सही कह रहे हो। और आपका कॉल लगती है और आज ना केबिन नहीं आ रहा। हो चलो रात में देखना। हाय व्हाट अ पिटी। आप आज क्या बन रहे? आज मैं बना रही हूँ बेटा कॉफी सूफले जी, कारी कबाब जी, और चिकन चीज रिंग। और कोई सवाल है आज का? जी आज का सवाल ये है, आपको बताना है कि मोका फ्लेवर किस दो चीज को मिक्स करके बनाया जाता है? कोको पाउडर और कॉफी को तो मिलाते नहीं बनाया जाता। अच्छा एंड में बताऊंगी, ठीक है? ठीक है। आप मुझे आपके डायरेक्टर साहब से भी बात करनी है। मैंने 9 जनवरी को ना आपके शो से इवनिंग विद शिरीन से गिफ्ट विन किया था, वो मुझे नहीं मिला। अच्छा आप बात कर लो, आप फोन बंद नहीं करना, उनसे बात कर लो। ठीक है ठीक है, थैंक यू। ये कारी कबाब है, अब इसकी बनेगी ग्रेवी। अच्छा मेरी कज़न ने एक चीज़ की थी, मैं आपको बता देती हूँ। जब मैंने ये बैंगलोर में खाया था, उसने छोटी टूथपिक्स में बनाए थे,
तो वो और खूबसूरत लग रहा था, लेकिन अब मैं दो दो बोटियाँ क्या उसमें डालती, दो दो तीन तीन, तो इसलिए मैंने ये वाली साइज़ ले लिया, बता दिया मैंने आपको। और मैदे में नहीं करना है, अच्छा आटे में, गेहूं के आटे में। अच्छा एक और बात आपको बतानी है मुझे, जो मैं भूल गई थी बताना, अंडे की सफ़ेदी, चिकन चीज़ रिंग का जो मिक्सचर था जो मैंने रिंग मोल्ड में डाल के सेट किया है, जो मैंने पकाया था अंडे की जर्दी के साथ, उसकी जो अंडे की सफ़ेदी है वो मैंने यूज़ नहीं की है। अच्छा वो आपको यूज़ नहीं करनी है, उसका आप मैक्रून्स बना लो, कोई कुकीज़ बना लो, ऑमलेट बना के खा लो, कुछ भी कर लो, बट डोंट यूज़ इट फॉर दैट। चलो अल्हम्दुलिल्लाह। आप ग्रेवी करेंगे, ये देखें हमारी कितनी अच्छा मिक्सचर हो गया है, थिक, इसमें बस मेयोनीज जाएगी। अच्छा इसकी ग्रेवी का आप समझ लीजिए, बहुत आसान है। इसकी ग्रेवी के लिए आधा किलो टमाटर लिए थे मैंने, 6 टमाटर लाल देख के, और उसको मैंने बॉईल कर लिया था, और टमाटर में मैंने 3-2.5 से 3 कप पानी डाल के 6 टमाटर डाल के उसको इतनी देर बॉईल किया कि टमाटर अच्छे गल गए। फिर मैंने जो भी थोड़ा बहुत उसका पानी बचा था आधा कप जितना, उसी के साथ मैंने इनको ब्लेंड कर लिया। ठीक है, अब ब्लेंड टोमेटो में मैं शामिल करूंगी कलर, ऑरेंज कलर, लाल मिर्च का पाउडर, नमक और मक्खन, और डाल के हम इसको इतनी देर कुक करेंगे कि अच्छी गाढ़ी सॉस बन जाए, और इसको उसमें कोट करें और आप सर्व करें। बिल्कुल ले लें, हम जा रहे हैं ब्रेक पे। जनाब वेलकम बैक, इसकी ग्रेवी पे आ जाइए, काड़ी कबाब की। काड़ी कबाब की ग्रेवी के लिए मैंने आधा किलो टमाटर, 6 लाल टमाटर लिए थे, उसको धो के उसमें 3 कप पानी डाल के मैंने उसको चढ़ा दिया। जब मुझे लगा टमाटर गल गए हैं, उसका छिलका उतार लें, टमाटर बॉयल टमाटर में जब थोड़ा सा पानी रह गया, आधा कप पानी में उन टमाटरों को आपने बॉयल कर, आपने उसको ब्लेंड कर लिया, चाहें तो छान लें उसके बाद, मैंने नहीं छाना था। छानने के बाद आपने वो टमाटर इसमें डाल दिए एक वॉक में, उसमें मैंने पिंच ऑफ ऑरेंज कलर डाला, चिली पाउडर मैंने शामिल किया अबाउट 1/2 टीस्पून, बटर 2 टेबलस्पून डाला, और नमक लिखा नहीं है नमक डाला, और मैं 1 टेबलस्पून चीनी भी डालूंगी, चीनी से बहुत ज़बरदस्त आता है फ्लेवर। अभी पतला है, इसमें मेयोनीज डाली गई आधा कप चिकन रिंग में फिलिंग के लिए, हालांकि मैंने जेलेटिन ज़्यादा डाला है कॉफ़ी सूफले में, लेकिन नहीं हुआ है। साइड से हो गया है, बीच से नहीं हुआ है।
ये देखें, इट्स स्टिल मूविंग, शायद निकल जाए, ट्राई करती हूँ, ब्रेक में ट्राई करूँगी आप लोग के सामने, तो मेरे हाथ कांपेंगे। ये तो बिल्कुल भी नहीं हुआ है, देखें ये बिल्कुल हिल रहा है। इट हैज़ टू बी नाइस एंड फर्म, ताकि जब हम उसको ओवरटर्न करें तो वो बह ना ना जाए, ना फट ना जाए। शायद सूफले कर लूँगी अभी, बट लेकिन वो नहीं होगा, आई विल लीव दिस एंड डू दिस टुमारो। अस्सलामु अलैकुम जी बेटा, फरमा। अल्लाह का बहुत शुक्र बेटा, बोलो जान। आप आपके पूरा चैनल, पूरी टीम बहुत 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 अच्छी है, तारीफ के काबिल है, और आप लोग जो इतना बेहतरीन काम कर रहे हो हम लोगों को घर बैठे सब कुछ सिखाने का, ये एक बहुत बड़ा सदका जारिया है। और अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला आप लोगों को ढेरों खुशियां अता फरमाए, जिंदगी सेहत और तंदुरुस्ती के साथ, आमीन, और दोनों जहानों की भलाई अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। इसके अलावा आपा जानी जो आप दुआ करती हैं बहुत जबरदस्त, अल्लाह ताला उसको आपकी और हम सब के हक में कबूल फरमाए, आमीन आमीन। और आपकी पूरी टीम से ढेरों खुशियां जो है वो नाजिल फरमाए। थैंक यू बेटा, बहुत अच्छी रेसिपीज, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कोई माँ अपने बच्चों को सिखा रही है, इतना प्यार होता है आपकी रेसिपीज में। थैंक यू बेटा, थैंक यू सो मच जी, तेरा आंसर भी दूंगी जी, जरूर दीजिए। ये चॉकलेट और कॉफी के मिक्सचर से बनता है। ठीक है, डन डन बेटा, नोटेड। पहली दफा मेरी आपसे बात हुई है, थैंक यू बेटा, बहुत शुक्रिया जी, बहुत एक्साइटमेंट हो रही है। थैंक यू बेटा, जीते रहिए, थैंक यू, आज दे दिया। ठीक है बेटा, आपका सवाल भी नोट कर लिया है, बहुत शुक्रिया, जीते रहिए, खुश रहिए। चीनी जरूर डालिएगा, हरा धनिया लाजिम जाएगा, बिकॉज ग्रीन और रेड का कॉम्बिनेशन। ठीक है, इसको जाया नहीं करना है। ठीक है जी, ये हमारी रिकैप ब्रेक है, आप लोग चलिए रिकैप ब्रेक पे, और मैं यहाँ जद्दोजहद जारी रखती हूँ अपनी कॉफ़ी सूफले के लिए। मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। चिकन चीज़ रिंग, रिंग के लिए अज्जा, दूध 3.5 कप, अंडे की जर्दी 3 अदद, जेलेटिन 1 खाने का चम्मच, कद्दूकश चीज़ 1/2 कप, इसी लाल मिर्च 1/4 चाय का चम्मच, कॉर्नफ्लावर 1 खाने का चम्मच, मस्टर्ड पाउडर 1 चाय का चम्मच, पानी 1/2 कप, नमक 1/4 चाय का चम्मच, फिलिंग के लिए अज्जा, बोनलेस चिकन 1/2 किलो, हरी मिर्च 2 अदद, अदरक 1 इंच का टुकड़ा, कटी प्याज 1/2 कप, म्यूनीस 1/2 कप, व्हाइट सॉस के लिए अज्जा, मक्खन 2 आउंस, मैदा 2 आउंस, दूध 1 कप, यखनी 1 कप, गार्निश के लिए अज्जा, लेटस लीव्स 2 अदद, टोमेटो स्लाइस 2 अदद, उबले अंडे वेजेस 3 अदद, उबले मटर हसपे ज़रूरत, कटी हरी मिर्चें हसपे ज़रूरत, काले मिर्च हसपे ज़रूरत। तरकीब, जेलेटिन को 1/2 कप पानी में पिघला लें, अब एक बोल में अंडे की जर्दी, मस्टर्ड पाउडर, पिसी लाल मिर्च, नमक और कॉर्नफ्लावर डालकर मिक्स करें, फिर एक पैन में दूध गर्म कर लें, उसके बाद इसमें अंडे का मिक्सचर शामिल करके पकाएं और चमचा चलाएं, अब इसमें कद्दूकश चीज़ डालकर निकाल लें, फिर इसमें पिघली जेलेटिन शामिल करके ठंडा करें, उसके बाद इस मिक्सचर को ग्रीस किए हुए मोल्ड में रख के ठंडा कर लें, अब एक पैन में बोनलेस चिकन को हरी मिर्चों, अदरक और प्याज के साथ उबाल लें, जब 1 कप स्टॉक बाकी रह जाए तो चिकन को निकालकर चॉप करके टुकड़े कर लें, फिर एक पैन में व्हाइट सॉस के अज्जा डालकर सॉस तैयार कर लें, उसके बाद तैयार सॉस में म्यूनीस चिकन के टुकड़े, उबले मटर, कटी हरी मिर्चें और काली मिर्च मिक्स करें, अब गोल प्लेटर पर लेटस लीव्स रखें, फिर रिंग मोल्ड में चिकन का मिक्सचर डालकर टोमेटो स्लाइस और उबले अंडों के कतलों से सजाकर पेश करें। कॉफ़ी सूफले, अज्जा, दूध 1.5 कप, कॉर्नफ्लावर 1 खाने का चम्मच, चीनी 1/2 कप, अंडे जर्दी सफेदी अलग 3 अदद, कॉफ़ी 3 चाय के चमचे, जेलेटिन 1.5 चाय का चमचा, पिटी हुई क्रीम 1 से 2 कप। तरकीब,
कॉर्नफ्लावर, अंडे की जर्दी, चीनी और दूध मिक्स करके धीमी आंच पर पका लें और चमचा चलाएं। अब कॉफ़ी को 2 खाने के चम्मच गर्म पानी में भिगो दें और तैयार किए हुए कस्टर्ड में शामिल कर लें। उसके बाद भीगी जेलेटिन को कस्टर्ड में डाल के ठंडा होने रख दें। अब इसे क्रीम में फोल्ड कर लें, फिर अंडों की सफेदी फेंट कर कस्टर्ड में शामिल कर लें। उसके बाद इसे जेली मोल्ड में डाल दें और फिटी हुई क्रीम से डेकोरेट करके सर्व करें। खड़ी कबाब अच्छा अंडरकट क्यूब्स 1/2 किलो, हरी मिर्च 4 अदद, हरा धनिया आधी कच्ची, खशखाश 1 चाय का चम्मच, गर्म मसाला 1 चाय का चम्मच, नमक 1 चाय का चम्मच, व्हीट फ्लावर 1 कप, टूथपिक्स हस्पे ज़रूरत, पिटा अंडा 1 अदद, तेल डीप फ्राइंग के लिए, ग्रेवी के लिए अच्छा टमाटर 1/2 किलो, ऑरेंज रेड कलर 1/4 चाय का चम्मच, किसी लाल मिर्च 1/2 चाय का चम्मच, मक्खन 2 खाने के चम्मच। तरकीब, पहले ग्राइंडर में हरी मिर्च, हरा धनिया, खशखाश, गर्म मसाला और नमक डालकर ग्राइंड कर लें। अब इसमें अंडरकट क्यूब्स डालकर 30 मिनट मैरिनेट कर लें। फिर अंडरकट क्यूब्स को टूथपिक्स में लगाएं और व्हीट फ्लावर में रोल करें। उसके बाद फिटे हुए अंडे में डिप करके तेल में डीप फ्राई कर लें। ग्रेवी के लिए 3 कप पानी में टमाटर उबाल लें, उसके बाद इन्हें ब्लेंड करके इजाफी पानी फेंक दें। अब ब्लेंड किए टमाटर कढ़ाई में डालकर ऑरेंज रेड कलर, मक्खन और पिसी लाल मिर्च मिलाकर पकाएं। आखिर में फ्राई किए हुए अंडरकट क्यूब्स शामिल करके 10 मिनट पकाएं और हरा धनिया छिड़क कर पेश करें। चिकन चीज़ रिंग, रिंग के लिए अज्जा, दूध 3.5 कप, अंडे की जर्दी 3 अदद, जेलेटिन 1 खाने का चम्मच, कद्दूकश चीज़ 1/2 कप, पिसी लाल मिर्च 1/4 चाय का चम्मच, कॉर्नफ्लावर 1 खाने का चम्मच, मस्टर्ड पाउडर 1 चाय का चम्मच, पानी 1/2 कप, नमक 1/4 चाय का चम्मच, फिलिंग के लिए अज्जा बोनलेस चिकन 1/2 किलो, हरी मिर्च 2 अदद, अदरक 1 इंच का टुकड़ा, कटी प्याज 1/2 कप, म्यूनीस 1/2 कप, वाइट सॉस के लिए अज्जा मक्खन 2 आउंस, मैदा 2 आउंस, दूध 1 कप, यखनी 1 कप, गार्निश के लिए अज्जा लेटस लीव्स 2 अदद, टोमेटो स्लाइस 2 अदद, उबले अंडे वेजेस 3 अदद, उबले मटर हस्पे ज़रूरत, कटी हरी मिर्चें हस्पे ज़रूरत, काले मिर्च हस्पे ज़रूरत। जी जनाब, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, मुझे ये बिल्कुल मेरा टेबल लग नहीं रहा है कि ये मसाला मॉर्निंग्स का टेबल है, लेकिन मैं मजबूर हूँ खुद, बिकॉज जमने वाली चीज़ जो होती है ना वो मेरे बस की नहीं होती है। हालांकि मैंने दोनों चीज़ में जेलेटिन भर भर के डाली है, बट आई डोंट नो समहाउ। एनीवे कोई बात नहीं, इससे पहले कि देखें ना, कल वो केक की सत्यानाशी होती तो आज आपके सामने इसकी शक्ल कितनी बेहतरीन आई है, तो बेहतर है कि इसकी भी मैं सत्यानाश करूँ इसको, और उसको निकाल के बह दूँ पूरा बहा जाए तो फ़ायदा नहीं है। कल मैं इसको आपको प्रॉपर शक्ल दिखाऊँगी इंशाल्लाह, ठीक है। और कॉफ़ी सूफले के लिए रंजीता, मैं जल्दी से आपके लिए रिपीट कर रही हूँ, मैंने लिया था 1.5 कप दूध, ठीक है, उसमें मैंने 1/2 कप चीनी डाली थी, 3 टीस्पून कॉफ़ी को डिसॉल्व करके डाला था, 3 अंडे की जर्दी सेपरेट करके वो डाली थी, और कॉर्नफ्लावर 1 टेबलस्पून हीव डाल के उसको कुक कर लिया जब तक कि वो अच्छा थिक कस्टर्ड बन गया। जेलेटिन 1.5 टीस्पून लीजिएगा, जल्दी है तो 2 डालिएगा, और 1/4 कप पानी में उसको डिसॉल्व कर लें। जब कस्टर्ड थिक हो गया तो आपने जेलेटिन उसमें डाल दी और 3 टीस्पून कॉफ़ी जो डिसॉल्व करके रखी थी थोड़े से पानी में वो डाल दी। क्रीम व्हिप की थी मैंने 1 कप, 1 कप क्रीम उसमें फोल्ड कर दी, और जो 3 अंडे की सफ़ेदियाँ रखी थी उसको अच्छी तरह से स्टिफ़ बीट करना है, ग्लॉसी रहे, शाइनी रहे, ड्राई ना हो, वो आपने उसमें डाल के फोल्ड कर दी। आप कोई सा भी खूबसूरत सा जेली मोल्ड ले लो और उसको आपने अच्छी तरह से ग्रीस किया, उसमें आपने डाल दिया और चिल कर दिया, फ्रीज कर लिया जब तक कि वो अच्छी तरह से सेट हो जाए। ओवरटर्न करेंगे कल इंशाल्लाह और पाइप क्रीम के साथ, और अगर आप चाहें तो थोड़ा सा कॉफ़ी डस्ट कर दो उस पर या कोको डस्ट कर दो उस पर। आज का सही जवाब यही है, बहुत सारे लोगों ने बताया कि चॉकलेट एंड कॉफ़ी को मिक्स करने से बन जाता है मोका फ्लेवर, ठीक है, इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ चॉकलेट एंड कॉफ़ी।
आज की हमारी विनर हैं शाहिदा फ्रॉम पेशावर, बहुत बहुत मुबारक हो जी आपको। आज दावत में बन रहा है एप्पल मार्गरीटा चीज़ी हैमबर्गर पास्ता जूसी हैमबर्गर, तो ये आपने देखना है प्रोग्राम हमारा ज़रूर इंशाल्लाह। इसी के साथ वक्त आ चुका है आपसे इजाज़त लेने का। ज़िंदगी बख़ैर, कल जुमातुल मुबारक है, आप लोगों से इंशाल्लाह ज़रूर मिलेंगे। याद दहानी करती जाऊँ, आज रात में या कल फजर के बाद सूरह काफ़ ज़रूर पढ़नी है, सूरह जुमा पढ़ना है। आज रात को सूरह दखान ज़रूर पढ़ लीजिएगा और सूरह सजदा। कल ज़िंदगी बख़ैर आपसे मिलते हैं, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, मुझे और मेरी टीम को दुआओं में याद रखिए। अल्लाह निगहबान एंड टेक केयर। और बेहतरीन नई मज़ेदार तमाम शेफ़्स की रेसिपीज़ हासिल करने के लिए आपको सब्सक्राइब करना है YouTube चैनल मसाला TV रेसिपीज़।